Praise the Lord. I think you are all tired after sitting for a long time. I can't stand up, please. All of you can stand up. Are all of you happy? Bahut khushi hai. Yeah? Jiha? Ellarku santosham aano nu. Yes. Okay. So which day is the best day? Sunday? Monday? Which day? Wednesday? Any day. Yesterday? It's gone or what? Then? All the days are good days? I don't think. This is the day that the Lord has made for me and for you. So which day is the best day? This is the day. Okay? So shall we proclaim it loudly? This is the day that the Lord has made for me. Shall we sing together? Are you ready? Are you ready? This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and be glad in Him. Be glad in Him. I don't see any rejoicing in the face, no. All are very moody. Let us smile and sing. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and be glad in it. And be glad in Him. Can we look one another and said, yes, my brother, yes, my sister, this is the day that the Lord has made. Okay? Ready? This is the day. This is, look around, saying, that the Lord has made. That the Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and be glad in it. And be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day. This is the day that the Lord has made. Let us all praise the Lord. Hallelujah. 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 Let us raise our voice and praise the Lord for this day. Hallelujah. The Lord has made this day for me. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord, for this day, for a wonderful day. Thank you, Lord. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Please be seated. Sabhi baithe. Since all of you don't follow Hindi or Malayalam, I think I would speak in English. I just want to give you a quotation that's from Romans chapter 12, verse 11. Never lag in zeal. Be aglow with the Spirit. Serve the Lord. रोमियो के नाम लिखे पत्र में 12वां अध्याय 11 वचन इस प्रकार कहता है कि कभी भी आत्मा में आप पीछे न रह जाए बल्कि आप प्रभु में आगे बढ़ते जाइए और वैसे ही चमकते रहे। So I don't want you to go from this convention just with that feeling, be aglow with the Spirit. This thought is also there. Do not lag in zeal. मैं ये नहीं चाहता कि केवल आप यहाँ से चमकते हुए चेहरे के साथ आत्मा से भरकर ही जाए बल्कि उतना ही उत्साह जो प्रभु में आपको होना चाहिए उसमें आप पीछे न हो But serve the Lord. लेकिन प्रभु की सेवा में लगे रहे So my dear Reverend Bishop, my dear brothers and sisters, today we are really delighted because we have lighted the lamp of the 16th National Convention and Kairos The youth convention. आदरणीय धर्माध्यक्ष और सभी मेरे प्यारे भाइयों और बहनों सचमुच आज का दिन हमारे लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण और एक बड़ा दिन है क्योंकि यह काइरोस जो कन्वेंशन है यह और इसी के साथ जो 16वां इसे हम आज के दिन मना रहे हैं I feel it is my duty to say a word of thanks
to His Excellency Salvatore Pennacchio, the Apostolic Nuncio, for inaugurating this historical event. और जो ऐतिहासिक आज हमारा यह कार्यक्रम रहा है उसका जो उद्घाटन करने के लिए आए थे वे सभी धर्माध्यक्षों का और उससे भी बड़े जो हमारे बीच थे उनका भी हम बहुत ही धन्यवाद करते हैं. And also His Eminence Basilius Cardinal Climis, the CBCI President, for presiding over the function because he has taken such a lot of pain to come over here today. इस कार्यक्रम को जिन्होंने और भी बढ़ावा दिया और उतना ही नहीं बल्कि वे बड़े दर्द के साथ या बड़े ही अपना समय निकालकर यहाँ पर हमारे बीच उपस्थित हुए थे. Of course, my very special thanks to our dear Bishop Francis Calist, the Episcopal Advisor to NST and the member of ICRS, ICCRS, for his guidance and the presence from the very beginning till now of the planning of this convention. एनएसटी के प्रशासक और जैसे ही वे वहाँ के जो उन्हें उन सबको मार्गदर्शित करते हैं और हमारे बीच जो अभी है वे भी बिशप फ्रांसिस कालिस्ट उनको भी तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ. एंड वी कैन नेवर फॉरगेट बिशप थॉमस डाब्रे ऑफ पुणे एंड बिशप वैलेरियन डिसूज़ा द एमेरिटस बिशप ऑफ पुणे फॉर द सपोर्ट फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग. बिशप थॉमस डाब्रे वाज वेरी वेलकमिंग फॉर दिस कन्वेंशन टू पुणे. यहाँ पुणे के जो बिशप धर्माध्यक्ष हैं बिशप थॉमस डाबरे उनको तो नहीं भुला सकते क्योंकि इस कार्यक्रम के प्लान जब से इसके बारे में सोच विचार किया तब से लेकर उन्होंने बहुत ही इसे बढ़ावा दिया है और उन्होंने इसके लिए और उसी के साथ बिशप वैलेरियन डिसोजा को भी हम तहे दिल से धन्यवाद कहते हैं. एंड इन वन वर्ड आई वुड लाइक टू थैंक ऑल द डिग्निटरीज इंक्लूडिंग द मिनिस्टर देन द एमपी एमएलए then our VG, other priests, reverend sisters, the NST members, PST members, and all those who are present here today. एक के बाद एक जैसे ही यहाँ पर जो भी मंत्री मंडल से और जो भी उनके सहायक यहाँ पर आए थे और धर्माध्यक्ष के साथ में जो पुरोहित मंडल और वैसे ही धर्म बहने जो आए यहाँ पर थी जिन्होंने सहकार्य किया और हमारे बीच है और आप सबको भी उसके साथ मैं धन्यवाद कहता हूँ. So this is the 16th national convention. यह 16वां राष्ट्रीय परिषद मना रहे हैं. I'd like to thank and congratulate the Pune service team for taking up the responsibility of conducting this huge event here in Pune. पुणे सर्विस टीम में जो कोई भी शामिल है जिन्होंने ये कदम उठाया और जिन्होंने बढ़ावा देकर इसे आज तक में उन्होंने ऐसे जो उसे दिखा दिया है वो सिद्ध किया उनके लिए भी मैं धन्यवाद कहता हूँ. Now I'm here just to present the theme. Be aglow with the spirit. हम आत्मा में कैसे नए बन जाए या और भी चमके इसके बारे में मैं कहना चाहूंगा. This is taken from Romans chapter 12, verse 11. रोमियो के नाम लिखे पत्र में 12 अध्याय 11 वचन में. And some are inquiring from which Bible it is taken. In our Bible there is not such a verse. और कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि कौन से बाइबल से ये वचन लिया गया है क्योंकि हमारे बाइबल में तो ये नहीं है. Anyway, don't worry, this is from RSV additionally. चिंता नहीं करें, ये RSV से है. When you check the different versions of Bible, we can see different types of translations. अलग-अलग बाइबल जब हम पढ़ते हैं तो उसमें अलग-अलग उसका अनुवाद हमें मिलता है. So my dear brothers and sisters, the theme is really challenging to all the Christians. और जो आज का विषय है ये सारे ईसाइयों को बड़ा चुनौतीदायक है. And especially to those who are in the charismatic renewal, since we are preparing for the great jubilee of charismatic renewal in 2017. विशेषकर उन लोगों के लिए भी उन ईसाइयों के लिए है जो 2017 साल में अपने लिए तैयारी कर रहे हैं कि एक और भी उनके जीवन में नवीकरण आ जाए. So as we reflect on the theme, we have to look back and also look ahead. इस विषय पर मनन चिंतन करते समय हमें पीछे भी मुड़ना है और फिर आगे बढ़कर देखना है. Once again, I want to remind what Saint Paul said. फिर एक बार मैं याद दिलाना चाहूंगा संत पौलुस ने क्या कहा. Do not lag in zeal,
आप आत्मा में पीछे न रहे बी अग्लो विद द स्पिरिट बल्कि आत्मा में ज्वलित हो सर्व द लॉर्ड और प्रभु की सेवा करे दैट्स रियली ए रेफरेंस टू द पास्ट टू द प्रेजेंट एंड आल्सो टू द फ्यूचर और ये वचन ही हमारे बीते हुए कल को आज को और आने वाले भविष्य के कल को भी बताता है द इंटरेस्टिंग थिंग इज दैट ऑल दिस हाउ टू हैपन At the present. इसमें दिलचस्प वाली बात ऐसी है कि ये सब कुछ अभी इस वर्तमान काल में हो रहा है. So I'm sure this is going to be another Pentecost experience. मुझे पूरा विश्वास है कि ये एक नया पिंतकुस्ता का अनुभव होने वाला है. Just as the apostles were filled with the Holy Spirit and gained power to live and proclaim the faith in Jesus. जैसे कि सभी शिष्यों ने प्रभु का आत्मा पाया और फिर उन्हें वह सामर्थ्य मिला कि वे यीशु में अपना विश्वास घोषित करते हुए जी सके We also are going to experience the same strength and power to live our life more fruitfully. हम भी वो ही शक्ति तथा सामर्थ्य अपने जीवन में पाने जा रहे हैं कि हम उससे भी अधिक और फलदायक रूप से जीवित रह सके We have reflected what Joel has said, prophesied several times we have reflected on that. और कितनी ही बार हमने मनन चिंतन किया होगा उस वचन पर जो नबी योएल ने कहा है And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on all flesh. और उन दिनों में इस प्रकार होगा कि मैं अपना आत्मा सभी शरीरधारियों पर बहाऊंगा Your sons and daughters shall prophesy. तुम्हारे पुत्र पुत्रियां भविष्यवाणी करेंगी. Your old men shall dream dreams. जो वृद्ध हैं वे स्वप्न देखेंगे. And your young men shall see visions. और तुम्हारे नवयुवक सभी वे दर्शन पाएंगे. Even upon the men servants and maid servants, in those days I will pour out my spirit. तुम्हारी सारी दास दासियों पर मैं अपना आत्मा बरसाऊंगा. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Have you received the Spirit? Have you received the Spirit? क्या आपने यह आत्मा पाया है? Praise the Lord. Hallelujah. Raise your right hand and say, Praise the Lord. दाहिना हाथ उठाकर सभी बोलिए. So my dear brothers and sisters, through the charismatic renewal, this is visible even today. As it was in the early church. प्यारे भाइयों और बहनों करिश्माई नवीकरण की ध्यान सभा के द्वारा जैसे कि पहले की कलिसिया में वे आत्मा से भर जाते थे वैसे आज के दिनों में हम भी यह आत्मा से परिपूरित हो रहे हैं There are so many people who are being used by the Holy Spirit for his ministry in this world today. कितने सारे लोग हैं जो कि ईश्वर अपने ही शुश्रूषा में उन सब का उपयोग कर रहे हैं इस सारे संसार भर में You know what is the greatest gift of a gift of Jesus Christ? और यीशु मसीह का सर्वश्रेष्ठ दान क्या है? Holy Spirit. पवित्र आत्मा. So Holy Spirit is the greatest gift Jesus promises to one who loves him and believes in him. पवित्र आत्मा ही वह सर्वश्रेष्ठ दान है उन सबको यीशु ने उनको देने का वादा किया है जो कोई उन्हें प्यार करते हैं और जो उन्हें उनमें विश्वास करते हैं. You know why I say that like that? और मैंने ऐसे ये क्यों कहा? Because through Holy Spirit we have that powerful presence of Jesus Christ among us. क्योंकि पवित्र आत्मा के द्वारा यीशु की वो शक्तिशाली उपस्थिति हम सबके बीच होती है. The Holy Spirit continues to give us the same Spirit, same power. पवित्र आत्मा वो शक्ति निरंतर हमें देता रहता है. The Gospel of John, chapter 7, verses 37 to 39, we read. संत यूहन के सुसमाचार में सात अध्याय में 37 से लेकर 39 वचन तक पढ़ते हैं. Jesus cried out. Jesus cried out. यीशु ने ऊंचे स्वर में कहा. Let anyone who is thirsty come to me. यदि कोई प्यासा हो तो वह मेरे पास आए. And let the one who believes in me drink. और जो मुझ में विश्वास करता है वह अपनी प्यास बुझाए As the scripture has said, जैसा कि धर्म ग्रंथ में लिखा है Out of the believer's heart shall flow rivers of living water. उसके अंतस्थल से संजीवन जल की नदियां बह निकलेंगी Now he said this about the spirit
which believers in him were to receive. उन्होंने यह बात उस आत्मा के विषय में कही जो उनमें विश्वास करने वालों को प्राप्त होगा. This is the gift of the gift of Jesus. और यही है यीशु का वरदान हम सब के लिए. Anyone who is thirsty, come to me and drink. जो कोई भी प्यासा है वो मेरे पास आकर पिए. But remember, the spirit which Jesus gives us is not to remain in us for us forever. याद रखे कि वह आत्मा जो यीशु हमें दे रहे हैं वो हम में सदा के लिए बसने वाला है. But should flow to others. अपने लिए ही नहीं बल्कि दूसरों के लिए भी है. So flowing out of ourselves. हमारे अंदर से वो बह कर जाता है. In Acts of the Apostles chapter 1 verse 8 Jesus said. प्रेरित चरित्र में पहले अध्याय में 8 वचन में यीशु ने कहा. But you will receive the Holy Spirit. लेकिन तुम पवित्र आत्मा ग्रहण करोगे. So you will receive the power when the Holy Spirit has come upon you. जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा उस समय तुम सशक्त हो जाओगे. And you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. और तब तुम मेरे गवाह बनोगे यरूशलेम में सारे यहूदिया में समारिया में और इस धरती के छोर तक. Where all? In Jerusalem, Judea, Samaria, Pune, Mumbai, Bangalore, Kerala, Assam, Delhi, all the places. Don't think that I forgot all the other places. No time to spell on. कहां कहां बताया गया है यरूशलेम में सारे यहूदिया में समारिया में और पूना में गोवा में या मुंबई में आसाम में या दिल्ली में केरला में या और कहीं जहां भी जो जगह भूल गए बोलने के लिए वो सब उसमें आ रहे हैं. That means we are given the spirit in order to witness Jesus wherever we are. इसका अर्थ हमें वह आत्मा इसलिए दिया गया है कि वह आत्मा हम जहां कहीं भी जाते हैं वहां सब जगह उसे बांटते जाएं. That is our first responsibility wherever we are. Yes. At home, at our office, working place, and wherever we go. ये हमारी सर्वप्रथम जिम्मेदारी है कि हम अपने घर में हो चाहे दफ्तर में हो या चाहे बाहर जाए जहां कहीं भी जाए वहां पर देते रहे. Again we see in John chapter 20 verses 21 to 23. फिर हम पढ़ते हैं संदी योहन के सुसमाचार में 20 अध्याय में 21 से लेकर 23 वचन. Jesus said to them again. यीशु ने फिर उनसे कहा. Peace be with you. शांति तुम्हारे साथ हो. As the Father has sent me. जैसे पिता ने मुझे भेजा so I sent you. उसी प्रकार मैं तुम्हें भेजता हूँ. When he had said this, इन शब्दों के बाद he breathed on them and said to them, ईसा ने उन पर फूंक कर कहा, Receive the Holy Spirit. पवित्र आत्मा को ग्रहण करो. If you forgive the sins of any, तुम जिन लोगों के पाप क्षमा करोगे, they are forgiven them. वे अपने पापों से मुक्त होंगे. If you retain the sins of any, यदि तुम किसी के पाप बांधे रखते they हो, are retained. वे बंधे रहेंगे. Jesus gives the Holy Spirit with a definite mission. यीशु एक निश्चित कार्य के लिए अपना पवित्र आत्मा दे रहे हैं. Don't think Holy Spirit is just coming over us. ऐसे नहीं सोचे ऐसे ही हमें पवित्र आत्मा मिल रहा है. It's not moving like a wind. ये केवल एक हवा की तरह नहीं चलता. When it moves, it takes us also. जब वो मचलती है तो वो हमें भी साथ ले चलती है. To fulfill our mission. हमारा भी कार्य संपन्न करने. So my dear brothers and sisters, तब मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, in order to fulfill our mission, हमारा कार्य संपूर्ण करने, first we have to be filled with the Holy Spirit. सबसे पहले हमें उस पवित्र आत्मा से भरना चाहिए. Not only that, केवल इतना ही नहीं, we have to make this spirit visible through our Christian life. अपने ईसाई जीवन के द्वारा यह आत्मा दूसरों को भी हम दिखाते जाएं. That's why St. Paul instructs us to be aglow with the Spirit. इसीलिए संत पौलुस हमें यह सलाह देते हैं कि हम आत्मा में और नए बन जाएं. That's the meaning of to be aglow. और इसी को कहते हैं कि हम प्रकाशित हो जाएं. So it means to be softly bright or radiant. इसका अर्थ कि आप धीरे धीरे चमकते रहे या अपनी चमक को और भी बढ़ाते रहे. Or bright and warm looking. और या तो आप बिल्कुल गर्म दिखे और आपके चेहरे पर रोशनी हो. Looking very happy and pleased.
बहुत ही खुश मिजाज और प्रसन्नमय चित्त दिखना बी एक्साइटेड और हैप्पी बहुत ही उत्साहपूर्वक हो और खुश रहे सो दिस इज व्हाट सेंट पॉल मींस व्हेन ही सेज बी अग्लो विद द स्पिरिट जब संत पौलुस कहते हैं कि आप भी आत्मा में ज्वलित हो या प्रकाशित हो ये उनका कहने का अर्थ है वी हैव टू बी ब्राइट एंड वार्म लुकिंग हैप्पी हमें बिल्कुल ही चमकते रहना चाहिए और खुश रहना चाहिए और गर्म रहना चाहिए That means we should never be disappointed. इसका मतलब कभी भी हम निराश न हो In Hindi it means उत्तेजित और प्रदीप्त Though we are children of God, through inherited imperfection, we are subject to the law of sin and death. हम ईश्वर की संतान हैं लेकिन फिर भी हम पहले पाप के द्वारा अब ऐसे पाप और मृत्यु में आ चुके हैं सो व्हाट इज द ग्रेटेस्ट एक्सपीरियंस द ग्रेटेस्ट स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस और सबसे बड़ा आत्मिक अनुभव क्या होगा सो मेनी पीपल से अबाउट एक्सपीरियंस ओ हाउ एक्सपीरियंस इज दिस दिस इज लाइक दैट व्हाट अ वंडरफुल एक्सपीरियंस इट इज बीइंग एक्साइटेड आई डोंट नो कई लोग इस प्रकार पूछते हैं आत्मा से भरना मतलब कुछ अलग अनुभव होगा या कुछ कंपा होता है या कैसे ये अनुभव मिलता है So what should be our greatest spiritual experience? हमारा सबसे बड़ा आत्मिक अनुभव कैसा हो I would say it is being the son or daughter of God the Father. मैं ये कहूंगा कि हम पिता परमेश्वर के बेटे और बेटी बनकर रहे To experience that sonship. That is the greatest spiritual experience. उनका पुत्रत्व हम पा लेते हैं यही है सबसे बड़ा आत्मिक अनुभव In Romans chapter 8 verse 14 we read. रोमियो के नाम लिखे पत्र में 8 अध्याय 14वें वचन में पढ़ते हैं Those who are led by the spirit of God are the children of God. वे जो पवित्र आत्मा के द्वारा मार्गदर्शित होते हैं वे ईश्वर की संतान हैं Some people criticize the charismatics to be being emotional. कुछ लोग जो करिश्माई ध्यान साधना में आते हैं, उन्हें कहते हैं कि ये मन से बहक गए। I would say the charismatic renewal ultimately it doesn't remain with that emotional experience, but it will lead to the sonship and daughtership of God the Father. यदि ये करिश्माई ध्यान सभा में आते हैं, तो ये केवल भावना तक सीमित नहीं रहता, बल्कि वो अनुभव हमें आत्मिक रूप से ईश्वर के पुत्र और पुत्रिया बना देता है। Still, because of the law of sin and death, we may lose that experience of sonship. पाप और मृत्यु के उस नियम के अधीन है, इसलिए वो पुत्रत्व या पुत्री होने का वह हक हमसे नष्ट हो सकता है। Therefore, we need to be transformed. इसीलिए हमें परिवर्तित होना जरूरी है। To be renewed in the spirit of your minds, अपने मन के नवीकरण के द्वारा, and to clothe yourselves with a new self. और अपने आप पर एक नया स्वभाव धारण करें। Created according to the likeness of God. ईश्वर के प्रतिरूप में बनाए हुए। In true righteousness and holiness. सच्ची धार्मिकता और पवित्रता में। The letter to Ephesians chapter 4 verse 23. Ephesians के नाम लिखे पत्र में दूसरे अध्याय में 23 वचन। Like that. There should be a radical change. Of our inclinations. हमारे सारे विचारों में या झुकाव में एक संपूर्ण बदलाव आना जरूरी है। So such a complete change can be brought about only with the help of God and His Spirit. इस प्रकार का संपूर्ण एक नवीन बदलाव जो कि केवल ईश्वर और आत्मा की मदद से हो सकता है। We cannot simply blame our inclinations or our failures and all. अपनी दुर्वासनाओं को या अपने जीवन के पराजय को केवल हम कोसते नहीं रह सकते We have to depend on God and His Spirit. हमें ईश्वर पर और उसकी आत्मा पर निर्भर होना चाहिए In Ephesians chapter 2 verses 4 and 5 we read एफेसियों के नाम लिखे पत्र में दूसरे अध्याय में चौथे पांचवें वचन में पढ़ते हैं But God who is rich in His mercy परंतु ईश्वर की दया अपार है Out of the great love with which He loved us, even when we are dead, with the great love with which He loved us, even when we were dead.
जबकि हम मर गए थे तब भी उन्होंने हमसे बहुत प्यार किया है. Through our trespasses, हमारी गलतियों को देखकर, made us alive together with Christ, और मसीह के साथ हमें जीवन प्रदान किया. By grace you have been saved. और उसकी कृपा से आप लोगों का उद्धार हुआ है. By grace you have been saved. ईश्वर की कृपा से ही आपको मुक्ति प्राप्त हुई है. It's God's grace, it's not our merit. ये हमारा कोई हमने कुछ पाया नहीं बल्कि ईश्वर की कृपा है. So we have gifts that differ according to the grace given to us, as we see in Romans chapter 12. हमें जो वरदान मिले हैं वो इस आत्मा से और ईश्वर की कृपा से हैं, जिसे हम पढ़ते हैं रोमियो के नाम लिखे पत्र में 12वें अध्याय में 6 से लेकर 8 वचन. So my dear brothers and sisters, we have to live our life and perform our ministries with great enthusiasm and earnestness. कैसे भी हो प्यारे भाइयों और बहनों, हमें अपना यह जीवन ईश्वर की सेवा कार्य में लगाना है और उसे भी हम बड़े निष्ठा के साथ और बड़े उत्साह के साथ उसे जीना है. Because God has given us the gifts and His grace to do our duties. क्योंकि ईश्वर ने अपनी कृपा और अपने वरदान हमें दिए हैं कि उनके कार्यों को हम आगे ले चलें. So in this convention, the various topics we have taken will help us to reflect on this grace and also receive the power to live accordingly. इस ध्यान सभा के दौरान ईश्वर हमें यह कृपा देंगे और अपनी शक्ति भी प्रदान करेंगे कि अलग-अलग तरीके से हम ईश्वर ने दिए हुए वरदानों को हम उसी के अनुसार उत्साह से जी सकें. I just want to take you along the various subjects or topics which we are going to deal with in this convention. इस जो convention में जो जो भी विषय पर यहाँ पर मनन चिंतन करेंगे, हम सुनेंगे, उसके बारे में कहूँगा. The first one Bishop has already given us. Jesus is Lord and fills us with the Spirit. यीशु प्रभु है और वो हमें अपनी आत्मा से भरता है. ये हमने धर्माध्यक्ष से अभी सुना. And second one is connected to that. That's the next talk. Sacraments. Source for being filled with the Spirit. दूसरा उसी से जुड़ा है कि पवित्र संस्कार और ईश्वर की आत्मा से जीना. Then comes the greatest identity of a charismatic renewal, that is prayer groups and fellowship, the means to be aglow with the Spirit. और करिश्माई नवीकरण की ध्यान सभा प्रार्थना में जो भी कोई शामिल होते हैं उनके लिए विशेष रूप से कि फिर हम आत्मा में दैदीप्यमान हो. In between, I just want to make a comment. इसके बीच मैं अब कुछ कहना चाहता हूँ. These days, people forget about prayer groups. इन दिनों में लोग अपनी प्रार्थना दलों को भूलते जा रहे हैं. Many are after only big conventions and retreats and all. कई लोग केवल बड़ी बड़ी ध्यान साधनाओं में ही जाना चाहते हैं. I don't want to go in details. Still, the prayer groups will help us to grow deeper and deeper into strengthening the charisms and power we have received from the Holy Spirit. लेकिन फिर भी प्रार्थना दलों में आप जाएंगे तो उसके द्वारा ही हमें मदद मिलेगी कि हम और भी और गहरे ईश्वर के ज्ञान में और ईश्वर ने दिए वरदानों के समझ में आ जाएं. And the fourth one is one of the very important one. We are called to be light of the world. सबसे विशेष बात ये है कि हम इस संसार की ज्योति या प्रकाश बनने के लिए बुलाए गए हैं और इस धरती के नमक बनने भी. There comes very encouraging thing to be being strengthened through the sacrament of reconciliation. और जो समझौते का पवित्र संस्कार है उसके द्वारा भी हम शक्ति धारण करें, यह एक विषय भी है. Then comes another encouraging and challenging message. Spirit-filled people can turn the world upside down. एक और आत्मिक और जो प्रोत्साहित करने वाला एक जो चुनौतीदायक एक विषय इस प्रकार कि जो आत्मा से भरपूर है वे इस संसार को उथल-पुथल कर सकते हैं. The means to that comes in the next topic. Be filled with the fruits of the Spirit. और उसी के पश्चात एक और विषय है इस प्रकार कि आप आत्मा के फलों से भरपूर हो जाएं. Then we have great example, that is
Mary was aglow with the Spirit. और फिर एक उसी के साथ एक और उदाहरण हमें मिलेगा कि माँ मरियम कैसे देदीप्यमान या प्रकाशित हुई उसी आत्मा से. We are having this convention as a preparation for the great jubilee in 2017. और 2017 में जो बड़ा convention होने वाला है उसकी तैयारी में ही अब से हम लगे रहेंगे. So we will be reflecting on the topic towards the Great Jubilee of Charismatic Renewal. और जो करिश्माई नवीकरण की बड़ी जुबली का हम स्वागत करने वाले हैं उसी के साथ उस विषय को भी हम उसी प्रार्थना में लेंगे. And finally, we will come to a type of concluding or practical thing regarding new evangelization. अंत में नए रूप से कैसे सुसमाचार का प्रचार हो और उसके बारे में भी यहाँ पर चर्चा विषय होगा. The other themes included for the Holy Eucharist, adoration and other prayer services all will surely help us to experience the real power of the Holy Spirit and be a glow in our daily lives. उसके पश्चात पवित्र मिसा बलिदान और पवित्र आराधना की प्रार्थना जो होगी वो भी हम सबको सशक्त करेंगी और उतना ही उत्साह हमें मिलेगा कि उन सब से हमारे जीवन में नया उत्साह नए कार्य करने की और प्रभु से ताकत मिले. This morning our dear Cardinal Clemis reminded us the importance of the charismatic renewal is to rekindle. हमारे जो कर्दिनाल आए थे उन्होंने इस प्रकार सुबह के समय सूचित किया कि यह करिश्माई नवीकरण आज के दिनों की इसे हम फिर एक बार ज्वलित करना है. सेंट पॉल इंस्ट्रक्टेड तिमोथी एंड थ्रू हिम टू अस आल्सो. संत पौलुस ने तिमोथी को यह बताया था और उनके द्वारा वे हमें भी सूचित कर रहे हैं. हेंस आई रिमाइंड यू To rekindle the gift of God that is within you through the laying on of my hands. मैं भी आपको यही सूचित कर रहा हूँ कि आप पर हाथ रखने के द्वारा आप में भी वह आत्मा जो पहले प्रदान हुआ था फिर से वह ज्वलित हो जाए. Second Timothy chapter 1 verse 6. तिमोथि के नाम लिखे दूसरे पत्र में एक अध्याय छठे वचन में. We have to keep the gifts of God in us renewed and revived. वह जो ईश्वर ने हमें दान दिए हैं उन्हें नए बनाते जाने चाहिए और उनमें जो और जीवित रहना चाहिए. That's why we have these types of conventions. इसीलिए इस प्रकार की बड़ी ध्यान साधना आयोजित करते हैं. प्रार्थना समा, retreats, और ध्यान साधना. All are to rekindle the Holy Spirit in us. ये सब कुछ इसी उद्देश्य से होता है कि हमें जो प्राप्त हुआ वह पवित्र आत्मा फिर से ज्वलित हो. But that is not enough. लेकिन इतना काफी नहीं. We have to practice them in our daily life. अपने प्रतिदिन के जीवन में हमें उसे कार्यान्वित करना है. That's why Saint Paul says, "Do not lag in spirit." इसीलिए संत पौलुस कहते हैं कि आप आत्मा में आलसी नहीं बने रहे. Serve the Lord. प्रभु की सेवा में लगे रहे. For that, first of all, in our personal life, we should have that spirit of love. इसके लिए सर्वप्रथम हमारे व्यक्तिगत जीवन में वह प्रेम का आत्मा होना चाहिए. Spirit of concern and service. एक दूसरे के प्रति वह ध्यान और सेवा कार्य का भाव हो. As we see in the following passages, that is Romans chapter 12, verses 12 to 21. रोमियो के नाम लिखे पत्र में 12वें अध्याय में 12 से लेकर 21 वचन में पढ़ने को मिलता है. So as a principal and as a teacher, I should give you some homework, no? प्रिंसिपल होने के नाते और टीचर होने के नाते आपको कुछ अभ्यास फादर देना चाहते हैं. So I give you this homework. Read Romans chapter 12, verses 12 to 21 and try to practice it. आप भी कुछ काम करें, आप भी कुछ पढ़ाई करें और इसीलिए आपके लिए ये है रोमियो के नाम पत्र 12वां अध्याय 12 से 21 आप खुद उससे पढ़े और कार्यान्वित बने. I don't want to go into the details. That's homework for you. मैं ये आपको पढ़कर और सुनाना नहीं चाहता, आपको खुद उससे पढ़ना है. See, with this in mind, we have formed the vision of charismatic renewal. यही हमारे ध्यान में रखकर हमने इस नवीकरण के उस को नवीकरण को अपने में दर्शित किया है. We had a national Catholic charismatic leaders council in Velankanni.
और वेलंकनी में भी नेशनल राष्ट्रीय तल पर जो करिश्माई ध्यान साधना वहां पर आयोजित की थी एंड देयर अ ब्यूटीफुल विजन फॉर द करिश्माई रिन्यूअल वाज फॉर्मड करिश्माई नवीकरण की ध्यान सभा के लिए वहां भी उन्होंने एक नयापन कुछ दर्शाया था द करिश्माई रिन्यूअल इज नॉट जस्ट अ मूवमेंट करिश्माई नवीकरण की ध्यान सभा केवल एक हलचल नहीं है इट हैज अ विजन And a mission. इसका एक कुछ तो भी दर्शन है और उसी के साथ उसका एक कार्य भी है। As it was reminded by the cardinal and also by the apostolic nuncio and by Bishop Thomas Dabreuil, we have a mission. हमारे प्यारे कर्दिनाल और जैसे अपोस्टोलिक नंशियो उसके साथ धर्माध्यक्ष थॉमस डाबरे उन्होंने भी हमें सूचित किया था इस प्रकार ये कार्य विकसित होना है To pray for the nation, अपने राष्ट्र के लिए प्रार्थना करना To spread a spirit of love in the country, प्रेम की आत्मा सारे देश भर में फैलाना So after prayers and discussion and discernment The following vision was formulated. प्रार्थना और चर्चा और बाद में उस पर भी मनन चिंतन करके फिर आगे का यह निर्णय लिया गया इस प्रकार उसे नियमित किया So try to follow and by heart renewed by the spirit आत्मा से नए बनकर burning inside with charisms अपने अंदर सारे वरों में ज्वलित होकर empowered through prayer groups प्रार्थना समूह में प्रार्थना दलों में सशक्त होना and use of charisms और वरों का उपयोग करना live out baptism अपने बपतिस्मा को फिर से जिए renew the church कलिसिया को नया बनाए एंड एवेंजलाइज द होल जनरेशन और सारी पीढ़ियों को आप प्रचार करते जाए जस्ट रिपीट रिन्यूड बाय द स्पिरिट बर्निंग इनसाइड विद कैरिसम्स एम्पावर्ड थ्रू प्रेयर ग्रुप्स एंड यूज ऑफ कैरिसम्स लीव आउट बैप्टिज्म रिन्यू द चर्च एंड एवेंजलाइज द होल एंटायर जनरेशन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. Hallelujah. So this vision is quite relevant at this time. इस समय यही हमारा मिशन सबसे उच्च तल का माना जाता है. As we are very close to the great jubilee of charismatic renewal in the church. जैसे कि सारी कलिसियाओं के लिए अब बहुत ही नजदीक और कम समय है कि वे इसकी जुबली घोषित करना चाहते हैं. As we all are aware, the charismatic renewal had brought renewal in various realms of the body of Christ that is the church jaise ki hum sab yah jante hain ki yahi karishmai navikaran ye sab mein sajag kiya gaya ya jagrutta uski lai gayi hai sabke dilon tak ise pahunchaya gaya at the same time it is the time to open our minds and heart इसी वक्त ये भी जरूरी है कि हम अपना हृदय और अपना मन खुला रखें To realize the real strength of renewal. और नवीकरण की जो सच्ची शक्ति को पहचानने में. Don't think that a charismatic renewal is one among the movements. No. ये नहीं सोचे कि किसी भी जो कार्यक्रम में से एक ऐसा करिश्माई ये भी एक कार्यक्रम. It has its uniqueness. इसका कुछ अनोखापन है. We have heard in the morning what Pope is calling us the current of grace. आपने सुबह के समय ये सुना होगा कि क्यों संत पापा ने यह संदेश दिया वे कहते हैं कि अब ये कृपा की घड़ी है कृपा से चलना है यू आर अ गिफ्ट टू द चर्च आप कलीसिया को प्राप्त हुए एक वरदान है इट्स नॉट ओनली कैरिस्मैटिक रिन्यूअल All the charismatics are a gift to the church. केवल करिश्माई नवीकरण ही नहीं बल्कि आप सभी इस कलिसिया में प्राप्त हुए एक नवीकरण ही है We ourselves have to realize the power and the strength of renewal. हम ही उस नवीकरण की शक्ति को और उसके सामर्थ्य को पहचान ले So the above quoted words of Saint Paul earnestly urge us to reflect and proceed with the renewal experience and mission St. Paulus ke unhi vachanon ko hum fir se yaad kar lete hain ki tum isi atma ko us par pehle manan chintan karo aur baad mein ek naya kadam aage badhao
It's a kind of challenge put forward before us. हम सब के सामने रखा हुआ एक नया चुनौती जैसा. So in the 16th National Convention, this challenge is taken as theme for our reflection. 16वें राष्ट्रीय अधिवेशन में अब ये एक हमारे लिए बड़ा कदम है कि हम भी इसमें आगे बढ़े. Reflection, study, prayer and practice. मनन चिंतन करना, उसको अच्छे से सीखना और फिर प्रार्थना करना और उसे कार्य में डालना. What is the theme? क्या है उसका जो उद्देश्य? What is the theme? उसके विषय क्या क्या है? I can't hear. Louder. Be aglow with the Spirit. Praise the Lord. Hallelujah. So more than a challenge, this gives us the courage to go ahead. चुनौती से बढ़कर यही बात है कि वो हमें धैर्य देता है कि हम आगे बढ़ जाएं. That is, be ardent or be aglow with the Spirit. हम उस आत्मा में और भी तीव्र हो जाए या आत्मा में प्रकाशित या दैदीप्यमान हो. The words of Saint Paul also gives us strength, which urges us to reflect on our own attitude. संत पौलुस के कुछ वचन और हैं जो हमें मनन चिंतन करने या अपने पर सोचने के लिए मजबूर करते हैं कि हमारा दृष्टिकोण कैसा है. What is our personal attitude? हमारे व्यक्तिगत दृष्टिकोण कैसे हैं? The vision statement also reminds us of our obligation to be at the service of the church. और कलीसिया की शुश्रूषा में रहना, यही उस जो विजन देखा गया उसमें बताया गया था. What is the primary mission of the church? और कलीसिया का सर्वप्रथम कार्य क्या है? Evangelization of the whole generation. सारे पीढ़ियों को सुसमाचार फैलाना. Be aglow with the Spirit and serve the Lord. आत्मा में आप प्रकाशित हो और फिर प्रभु की सेवा करें. How to realize this? ये कैसे पहचाने? Actually, the vision statement gives us the answer. और जो दर्शाया गया दर्शन उसमें पाए गए उसी के अनुसार वो जवाब है. So I just want to rush through the vision statement also. और ये तो जो दर्शन उन्होंने बताया है उसमें भी स्पष्ट होता है. That is of course part and parcel of our theme. ये हमारे विषय से जुड़ा हुआ है. The first part says renewed by the Spirit. सबसे पहला जो विषय ये कहता है कि आत्मा में नए बनना. The charismatic renewal itself calls us to have the deep experience of being renewed. करिश्माई नवीकरण की ध्यान सभा हम सबको एक बुलावा है कि हम आत्मा में फिर नए बन जाएं. As we have reflected several times, it is actually the renewal of our first renewal, that is the baptism. जैसे कि हमने अनेक बार इसे सुना हुआ है तो ये सबसे पहला बुलावा हमें इसलिए है कि हम बपतिस्मा जो पाए थे उससे नया बना दें. Through baptism we have regained the once lost relationship and freedom with God the Father. बपतिस्मा पाने के द्वारा हम हमारा ईश्वर के साथ का जो संबंध टूट गया था पिता परमेश्वर के साथ फिर एक बार हम जुड़ गए हैं. And second thing, burning inside with charisms. दूसरी बात कि हमारे अंदर उन वरों से हम प्रज्वलित हो. Charismatic means the experience of charisms in us. करिश्मा का अर्थ है कि हमारे अंदर बसे हुए सारे वरदानों को हम पहचान कर अनुभव करना. Jesus said to the disciples, यीशु ने शिष्यों से कहा, I am sending upon you what my father promised. पिता ने जिसका मुझे वादा दिया था अब वही प्रतिज्ञा मैं तुम पर भेज रहा हूँ. So stay here in the city until you have been clothed with power on high. इसीलिए तुम नगर में ही बने रहो जब तक कि स्वर्ग की शक्ति तुम पर आकर तुम्हें ढक नहीं लेती. You remain in the city until you have been clothed with power from on high. जब तक कि सर्वोच्च की शक्ति आकर तुम्हें ढक नहीं लेती तब तक तुम्हें नगर में ही रहना है. We should receive this power. हमें यह शक्ति को पाना चाहिए. A renewed person must have the sense of burning inside with the gifts
और द पावर ऑफ द होली स्पिरिट जो आत्मा में नए बन जाते हैं उनके अंदर यह जलन वाले सारे वरदान होने चाहिए. उतना ही नहीं वे जिस प्रकार जीवन व्यतीत करते हैं वो प्रभु से भरा हुआ. Then only you can be called a charismatic. तब ही आपको नाम मिलेगा कि आप करिश्माई हैं. Are you charismatic? क्या आप करिश्माई भाई बहन हैं? Yes or no? Yes? Then you should have a feeling of burning inside. तब आपके अंदर ये आग आपको महसूस होनी चाहिए. How this is being done? That's the third thing. Empowered by prayer groups. And use of charisms. ये कैसे होगा? ये तीसरी बात कि प्रार्थना दलों में आप उसकी शक्ति सशक्त बनते हैं और उन वरों को आप पहचानते हैं. Prayer groups are these small groups of people who have experienced the Holy Spirit and the spiritual gifts in a renewed way. प्रार्थना समूह ही वो छोटे छोटे जगह या छोटे छोटे दल है समूह है जहाँ पर उन्होंने इन आत्मा से पूरित होकर आत्मा का अनुभव किया और आत्मिक वरदानों को वो पहचान लेते हैं. The baptism of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के बपतिस्मा के द्वारा. Don't think baptism of the Holy Spirit is a second baptism. ऐसे नहीं सोचे कि आत्मा से बपतिस्मा पाना ये एक और बपतिस्मा लेने जैसा. It's an experience of the empowerment of the Holy Spirit within us. हमारे अंदर जो आत्मा है उस आत्मा का सशक्तिकरण होता है इसी को हम नयापन कह रहे हैं. Jesus said, again, truly I tell you, if two of you agree on earth about anything you ask, यीशु ने कहा सच सच मैं तुमसे ये कहता हूँ यदि तुम में से कोई दो व्यक्ति किसी भी एक बात के लिए मांगे इस धरती पर वे यदि मान जाते हैं It will be done for you by my Father in heaven. मेरे स्वर्गीय पिता उनके लिए वैसा ही कर देंगे. For where two or three are gathered in my name, I am there among them. क्योंकि जहां दो या तीन मेरे नाम पर एकत्रित होते हैं वहां मैं उनके मध्य उपस्थित रहता हूं. So remember when we are gathered in his name, in the name of Jesus, Jesus is present there among us. इसलिए याद रखें कि जब हम उसके नाम में एकत्रित होते हैं उसके यीशु के नाम में दो या तीन या उससे अधिक यीशु हमारे बीच आ जाते हैं. It should also be a gathering of those who have experienced the Holy Spirit. और ये उन लोगों का भी एक समूह होना जरूरी है जिन्होंने आत्मा का अनुभव किया है. And the spiritual gifts in a renewed way through the baptism of the Holy Spirit. और आत्मिक दानों का अनुभव लिया है पवित्र आत्मा में जो बपतिस्मा लिया उसके द्वारा. Actually, prayer group can be termed as the cornerstone of charismatic renewal. प्रार्थना दल को हम कह सकते हैं कि नवीकरण का वो एक कोने का पत्थर जैसा है. Based on which only charismatic renewal can grow. जिस पर कि नया नवीकरण की ध्यान सभा बढ़ेंगी और वो उस पर निर्भर उसकी नींव बनेगी. That means anyone who has received the charisms or the special gifts of the Holy Spirit can grow to maturity. इसका अर्थ यदि किसी को आत्मिक रूप के कोई वरदान प्राप्त हुए हैं तो वे उसमें बढ़ सकते हैं या उसमें वे परिपक्व हो सकते हैं. Primarily through exercising them in the prayer group. प्राथमिक रूप से वे उनका उपयोग करना शुरू करें छोटी छोटी अपनी ही जगह के प्रार्थना दल में. And charismatic prayer group is one in which the charisms are to be used in prayer, sharing, discerning and all. और प्रार्थना करिश्माई प्रार्थना इस प्रकार से है कि जो वरदान आपको मिलते हैं उसे प्रार्थना दल में एक दूसरे को बताएं एक दूसरे के साथ बात करके उसे बताते हुए फिर उसका विवेचन करना है. It is actually the awareness and expression of the presence and work of the Holy Spirit amidst the group. पवित्र आत्मा हमारे समूह में उपस्थित है उसको धैर्य रूप से समझना यही उसका उद्देश्य होता है. And next one, live out baptism. अगला है कि आप बपतिस्मा उसमें जी जाए. Be sure the ultimate aim of renewal is to help the Christians to live out baptism. इस नवीकरण का सबसे अंतिम उद्देश्य यही रहेगा कि ईसाइयों ने पाया हुआ बपतिस्मा फिर से वे उसमें जीवित रहे.
That is to enjoy the fruits of baptism to the full extent. बपतिस्मा का जो आपने जो फल पाए थे उसे संपूर्ण रूप से अधिकाधिक उपयोग से जिए. We see when Jesus had been baptized. हम देखते हैं जब यीशु का बपतिस्मा हुआ था. Just as he came up from the water. जैसे कि वो पानी से बाहर निकले. Suddenly the heavens were opened. तुरंत स्वर्ग खुल गया. And he saw the spirit of God descending like a dove. और ईश्वर के आत्मा को अपने ऊपर जो हमने वो कबूतर के रूप में उतरते देखा है. And alighting on him. और उन पर वो आकर ठहर गया. And a voice from heaven said. और स्वर्ग से एक वाणी सुनाई दी. This is my son, the beloved. यह मेरा प्रिय पुत्र है. With whom I am pleased. जिस पर मैं बहुत प्रसन्न रहता हूँ. मत्तियो चैप्टर 3 वर्स 16 एंड 17. सन्मत्ति के सुसमाचार में तीसरे अध्याय 16-17 वचन. In our baptism also the same things happened with an addition of becoming the member of the church. हमारे बपतिस्मा के समय पर भी ऐसे ही हुआ था कि हम भी उसी के द्वारा जो कि बाद में ये कलीसिया के एक सदस्य बनाए गए थे. That is becoming the member of the body of Christ. इसका अर्थ ये होता है कि हम मसीह के सदस्य शरीर के सदस्य बन गए. So when we leave out our baptism, we are proclaiming that we are the sons and daughters of God the Father. जब हम अपना बपतिस्मा सही रूप से जीते हैं, इसका मतलब ये है हम घोषित करते हैं कि हम ही अपने पिता परमेश्वर के सच्चे पुत्र पुत्री हैं. And the next vision is renew the church and evangelize the whole generation. उसका अगला ध्येय इस प्रकार है कि कलीसिया को नया बनाना और सारे संसार भर में मसीह का संदेश फैलाना. With a renewed experience of this baptism. बपतिस्मा का नया अनुभव लेते हुए we are in fact renewing the church. हम कलीसिया को नया बना रहे हैं. Because the church is basically the community of believers. क्योंकि कलीसिया ये विश्वासियों का एक समुदाय माना जाता है. When each member of the church is renewed, the entire church will be renewed. जबकि कलीसिया का हर एक सदस्य नया बन जाएगा तो सारी कलीसिया ही नई बन जाएगी. Again through proclamation of the word of God. फिर एक बार जो ईश वचन की घोषणा होगी. Through our words and deeds. हमारे कर्मों तथा हमारे शब्दों के द्वारा. And through sharing our life and possessions with others. हमारा जीवन और हमारी धन संपत्ति औरों के साथ बांटकर. We are taking part in the evangelization ministry of the church. हम कलीसिया की जो सुसमाचार फैलाने के कार्य हैं उसमें सम्मिलित हो रहे हैं. Fulfilling Jesus command. यीशु की आज्ञा का पालन करना. Go therefore and make disciples of all nations. जो उन्होंने कहा था जाओ और सारे संसार के लोगों को मेरे शिष्य बनाओ. My dear brothers and sisters. मेरे प्यारे भाइयों और बहनों. For this personal holiness and witnessing is of utmost importance. इसके लिए व्यक्तिगत पवित्रता हम संभालना और दूसरा कि ईश्वर ने दिए हुए इसी वरदान को अपनाना. That is the most important factor for evangelization and re-evangelization. सुसमाचार प्रचार करना और प्रभु का सुसमाचार सबों तक पहुंचाना ये सबसे महत्वपूर्ण बात मानी जाती है. So let this convention give us a new strength in our body, mind and spirit. इस बड़ी ध्यान साधना प्रार्थना में हमें वह अपने शक्ति शरीर और आत्मा में शक्ति मिल जाए. Let us be aglow with the spirit. आत्मा में हम भी प्रज्वलित हो. Let us have the power of the spirit. हम आत्मा की शक्ति धारण करें. Let us have the power of love. हम प्रेम की शक्ति को पाले. And that will lead to real joy in our life. उसी के द्वारा हमारे जीवन में सच्चा आनंद मिल जाएगा. I wish and pray that all of you will have a renewed experience of the current of grace. मैं इच्छा करता हूँ और मैं प्रार्थना भी करता हूँ कि आप सबको ईश्वर की वह शक्ति और ईश्वर की वह कृपा प्राप्त हो. As Pope Francis calls it. जैसे कि पोप फ्रांसिस इसे बोलते हैं. A current of grace. हमारे अंदर वह जो कृपा की एक बिजली ज्वलित हो. First we receive the grace and let it flow out of us.
सबसे पहले हम उस कृपा को पाते हैं और फिर हमारे अंदर से वो औरों में जाती है. Let us not lag in zeal. हम आलसी बने नहीं रहे. Let us go forward. बल्कि आगे बढ़ते जाएं. Strengthened by the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के द्वारा सशक्त होकर. Let us proclaim the lordship of Jesus. यीशु मसीह के प्रभुत्व को हम घोषित करें. And finally, let us experience the love of God. और अंत में ईश्वर के प्रेम को अनुभव करते जाएं. And let that be the moving spirit in our life. हमारे जीवन में वही मचलती हुई आत्मा सदा रहे. Be aglow with the Spirit. आत्मा में आप प्रकाशित हो. Let us say to each other, be aglow with the Spirit. Be aglow with the Spirit. Look at each other's face and say with a nice smile, be aglow with the Spirit. एक दूसरे को देखकर बोलिए मुस्कुराते हुए. Let that radiance be in our face. हमारे चेहरे पर वह रोशनी. Let that joy and happiness be in our face. वह चमक, वो प्रकाश, वो खुशी नजर आए. Let us all together say, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Let us once again stand up for a while. Let us all stand up. फिर एक बार हम सभी खड़े हो. Let us thank the Lord for giving us this wonderful theme for this convention. इस ध्यान साधना के लिए ईश्वर ने जो हमें सबसे अच्छा ये विषय दिया है उसके लिए प्रभु को धन्यवाद. Let us thank the Lord for giving us this wonderful experience. A wonderful occasion to have the experience of the power of the Holy Spirit. प्रभु को इसलिए भी हम धन्यवाद दें कि प्रभु ने जो अपनी आत्मा का एक अद्भुत अनुभव देने के लिए तय किया वो यहाँ हम सबको इकट्ठा करें. Let us keep our hands close to our hearts. अपने दोनों हाथ अपने हृदय के करीब रखिए. Let that grace be experienced in our hearts. उस कृपा को हम अपने हृदय में अनुभव करें. Let us have that feeling of burning in us. हमारे अंदर एक आग जल रही है उस रीति से उसे महसूस करें. Burning with the fruits of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के फलों में हम ज्वलित हो. Burning with the gifts of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के दानों से ज्वलित हो. And let us take a decision. और एक निर्णय ले. Wherever I am, जहाँ कहीं भी मैं रहूं. Whatever I am doing, जो कुछ भी मैं करूं. Whenever I live, जहाँ कहीं भी मैं जीऊं. I will be a glowing with the Spirit. हम आत्मा से प्रज्वलित होते रहेंगे. I will be radiating the Spirit. हम उसी आत्मा को और प्रकाशित करते जाएंगे. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Thank you very much.